राजुए, खड़ा हो जाओ रे। ये बताओ कि तुम्हारे बगल में जो मनोजवा बैठा हुआ है वो क्या है, पुल्लिंग कि स्त्रीलिंग? ये सर, ये तो 100% पुल्लिंग है सर। हम तो इसका नुन्नी भी देखे हुए हैं। अच्छा ठीक है, ज्यादा बकैती में ढालो। ये बताओ कि पंखा स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग? सर, पंखा अगर बजाज का है तो पुल्लिंग है, और अगर उषा का है तो स्त्रीलिंग हुआ ना सर। वाह रे होशियार हैं। ये बताओ कि बहुवचन किसे कहते हैं? सर, जब बहू अपने ससुराल वालों को खरी खोटी सुनाती है तो उसे बहुवचन कहते हैं सर। वाह बेटा, बहुत आगे जा।